ये ब्रश लिया, ये लगाया, उसके बाद ये थंब है, इस थंब को यूं लाया और यहाँ पे नहीं रखना है, यहाँ रखना है। इनको खींच के फिर स्ट्रेट करना है। आप यूं सोचोगे कि ऐसे करने से फिर हो जाए, वो वाली बातचीत नहीं आएगी। जब तक आप इनको पकड़ के ग्रिप में लेके टाइट से पुल नहीं करोगे और हीट नहीं दोगे, और वो भी अपने ओर, ये मतलब ये रूट्स में नहीं बाहर नहीं करोगे, ऐसे नहीं करना है, इसको अपने साइड रखना है। ठीक है, ये इसके अकॉर्डिंग 90 एंगल हो गया। अब वहां के अकॉर्डिंग 45 हो गया, यहाँ के अकॉर्डिंग 135 हो गया। यहाँ से टैली करोगे तो जब ऐसे अकॉर्डिंग कर लोगे तो 45 कर लो उसके अकॉर्डिंग। नहीं समझ आ रहा तो यहाँ से हल्का टेढ़ा कर लो, आपकी तरफ फिट है। सिंपल सी लैंग्वेज, ऐसे नहीं मारना, ऐसे करना है। समझ आ गया? नहीं आया तो दुआ देख लो यार। आज हम करने वाले हैं स्ट्रेट ब्लो ड्रायर आफ्टर वॉश। ये वॉश करने के बाद ड्राई, इस टाइम ड्राई किया है ब्लास्ट। चलो भाई टॉवल लगाओ। नो, लेट्स चेक हाउ टू डू स्ट्रेट ब्लो ड्रायर। बहुत इजी है, कंडीशन देख लो बालों की। देखिए भाई, ऐसे लेना है एक सेक्शन। आप सेक्शन छोटा बड़ा अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो, इतना आप हैंडल कर लो ब्लो ड्रायर में। ठीक है, उसको डिटेंगल कर लेना है। ज़रूरी नहीं है कि आप भी इतना बड़ा सेक्शन लें, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सेक्शन लेने के बाद ऐसे बिल्कुल ब्रश कर लेंगे पहले इसको। ये ब्रश लिया, ये लगाया, उसके बाद ये थंब है, इस थंब को यूं लाया और यहाँ पे नहीं रखना है, यहाँ रखना है। समझ आ गया? अपनी साइड ऐसे।
इधर पीछे दिखा दो। दिखाओ। दिख रहा है सर। चमक दिख रही है? सर तो दिखा वो दो उस बालों में। हाँ सर, ये वाले बाल भी थोड़े से इधर करो ना। हाँ अब दिखाई दे। दिखाओ, देखो दिखाई दिखाई दे रहा है। सिर्फ ब्लो ड्राई का कमाल है। सकल सूरत की है नहीं, बाल ही सुंदर कट कर दूं, कट कर दूं। रूट्स जो है ना, रूट्स इनको खींच के फिर स्ट्रेट करना है। आप यूं सोचोगे कि ऐसे करने से फिर हो जाए, वो वाली बातचीत नहीं आएगी। जब तक आप इनको पकड़ के ग्रिप में लेके टाइट से पुल नहीं करोगे और हीट नहीं दोगे, और वो भी अपने ओर, ये मतलब ये रूट्स में नहीं बाहर नहीं करोगे, ऐसे नहीं करना है, इसको अपने साइड रखना है। ठीक है, ये इसके अकॉर्डिंग 90 एंगल हो गया। अब वहां के अकॉर्डिंग 45 हो गया, यहाँ के अकॉर्डिंग 135 हो गया। यहाँ से टैली करोगे तो जब ऐसे अकॉर्डिंग कर लोगे तो 45 कर लो उसके अकॉर्डिंग। नहीं समझ आ रहा तो यहाँ से हल्का टेढ़ा कर लो, आपकी तरफ हिट है। सिंपल सी लैंग्वेज, ऐसे नहीं मारना, ऐसे करना है। समझ आ गया? नहीं आया तो दोबारा देख लो यार। लुक बाउंस देना सीधा। आज पार्ट दे फिर दोबारा बनाएंगे। देखिए फ्रंट से बाउंस ऐसे देंगे, आप क्राउन सेक्शन उठाएंगे, यहाँ से भी उठाया। अरे हम पहले ही बता चुके हैं इसको क्राउन सेक्शन क्यों कहते हैं, क्योंकि क्राउन का मतलब होता है ताज, और ताज जो है यहीं पहना जाता है, इसलिए इसको क्राउन वाला सेक्शन कहते हैं। ताज का पहनोगे, ताज यहीं तो पहनोगे, और का पहनोगे भाई बता दो हम का। इसको ऐसे कॉम करेंगे आप फॉरवर्ड की तरफ, फॉरवर्ड मीन्स आगे की तरफ। इसके रूट्स को क्लीन करोगे, इसको मतलब रूट्स क्लीन करना, ठीक है। रूट्स क्लीन हुई और इसको पीछे की तरफ धकेल लाएंगे ऐसे करके, ऐसे इस साइड कर दो, इस साइड कर दो, कहीं पर भी कर दो। देख रहे हैं? यस सर, सही सा आ गया। ओके एकदम। दिखाओ, ये है हमारा ड्रायर लुक।
ओके एकदम, वो समय है तो